कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप वो जहर है जिसने कई मासूम जिंदगियां छीन ली। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी, बाजार में कोल्ड ड्रिफ्ट जैसे 3 और कफ सिरप मौजूद हैं जो स्वास्थ्य विभाग की जांच में फेल हो गए। ऐसे में आपको अलर्ट रहने की जरूरत है, क्योंकि हो सकता है आप भी अनजाने में यह जहर अपने घर ले आए हों। कोल्ड ड्रिफ्ट, नेस्ट्रो डीएस, रेस्पीफ्रेश टीआर और रीलाइफ। अगर आपके घर में इन 4 सिरप में से एक भी मौजूद है तो इसे फौरन फेंक दीजिए, क्योंकि ये कफ सिरप नहीं बल्कि वो जहर है जो आपके मासूम बच्चे की जिंदगी छीन लेगा। छिंदवाड़ा में जानलेवा सिरप ने 16 बच्चों की जान ली, तो मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग ने बाजार में मौजूद कई कफ सिरप को जांच के लिए भेज दिया। जांच रिपोर्ट सामने आई तो रीलाइफ और रेस्पीफ्रेश टीआर कफ सिरप में भी खतरनाक केमिकल डायथिलीन ग्लाइकॉल की मात्रा बहुत अधिक पाई गई। मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग की इस नई रिपोर्ट के मुताबिक नकली सिरप का जाल गुजरात तक फैला हुआ है, क्योंकि रीलाइफ और रेस्पीफ्रेश टीआर दोनों ही सिरप गुजरात के अहमदाबाद और सुरेंद्रनगर में बनाई जाती है। मध्य प्रदेश में थोड़े दिन पहले जो कफ सिरप का मामला था, जिसमें कुछ बच्चों की मौत हो गई थी, उसमें जब तपास आगे बढ़ी गई तब सुरेंद्रनगर और अहमदाबाद की 2 अलग अलग फार्मा कंपनियों का नाम खुला है। मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग ने कफ सिरप में इस्तेमाल होने वाले कुछ और केमिकल्स पर सवाल खड़े किए हैं जो बच्चों के लिए सुरक्षित नहीं माने जाते। ऐसे में उन पेरेंट्स को अलर्ट रहने की जरूरत है जो खांसी होने पर बच्चों को बिना डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन के सीधे मेडिकल शॉप से कफ सिरप लेकर पिलाते हैं। एक्सपर्ट्स की माने तो कफ सिरप में कई तरह के रसायन का इस्तेमाल होता है जो बच्चों के दिल और किडनी पर बुरा असर डालता है। इसीलिए 5 साल से कम उम्र के बच्चों को सिरप देने से बचना चाहिए। अगर बच्चों की खांसी ठीक नहीं हो रही तो डॉक्टरी सलाह के बाद ही कफ सिरप दें। साथ ही इस बात का ध्यान रखें कि अगर कफ सिरप पीने के बाद बच्चे को उल्टी, पेट दर्द या दस्त जैसी परेशानी हो रही हो तो फौरन डॉक्टर की सलाह लें। कफ सिरप से जुड़ी नई जांच रिपोर्ट सामने आने के बाद मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग की टीमें ग्राउंड पर उतर आई हैं। कफ सिरप के डिस्ट्रीब्यूटर से लेकर मेडिकल स्टोर तक की जांच हो रही है। जांच में फेल हुए सिरप को मार्केट से हटाने की कोशिशें तेज हो गई हैं। मध्य प्रदेश ही नहीं, देश के सभी जिलों में इन जानलेवा सिरप को बैन कर दिया गया है। उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड, राजस्थान से लेकर गुजरात तक की स्वास्थ्य विभाग की टीमें ग्राउंड पर मौत वाले सिरप की सफाई की कोशिश कर रही हैं।